Good morning, everyone. Your Sanila ma'am is back. So in today's class, we are going to do the new difficult words. Okay, we are going to continue the same lesson. We have completed that reading part, and I have explained you very well. So I hope you all have read it very well. Okay, I asked you to read it at least for 2 to 3 times. Okay, so I hope now you have read it very well. Okay, so now what we are going to do today is learn the new difficult words in the lesson. Okay, first I will write down the heading. Till that, take out your classwork copy, your pencil eraser, all that you need, and get ready to write down the questions. Okay, I will write down the lesson name. Lesson 7, The Unhappy Dog. Okay, so the lesson name is The Unhappy Dog. What you have to do is आपको पहले heading डालना है, new words, ठीक है? और यहाँ पे side में जहाँ भी आपका date लिखने की space है, जैसे यहाँ पे box बना रहता है ना ऊपर, उसमें लिखना date, okay? So what is date today? Can anyone tell me? Yesterday what was it? No one is knowing. I know every day the teacher has to tell you the date and the time and what lesson we are studying, what page number we are going to do, you know, so many things like that. Okay, so today's date is 18. Can you see the date? Is it visible? Right. It's today's date. Okay, so number one, like this, we will write number 1, 2, 3 and like this, and then we'll write down the names. Okay, so get ready with your pencil eraser and your copy. Okay, so the first word I'm going to write is unlucky. It is from the heading of the lesson. Unhappy is the word, right? First one is unhappy. What does that mean? Happy to aap logo ko pata hai. Uske aage humne un laga diya. It became unhappy, and unhappy means not satisfied, not so pleased, है ना, जो बहुत खुश नहीं है, जो अपने पास जो है उन चीज़ों से संतुष्ट नहीं है, है ना, so unhappy. Then second is unlucky. Unlucky means जो अपने किस्मत को कोसता कहते हैं कि मेरी किस्मत तो अच्छी नहीं है, है ना, इस तरह से unlucky. Third is lying. LYING, lying. So what do you understand from this meaning? Lying means लेटा हुआ या नीचे पड़ा हुआ, है ना, तो आप बोलते हो, जैसे आपने लेसन में देखा स्नूपी वॉज लाइंग ऑन द ग्राउंड या लाइंग ऑन द ग्रास, है ना, सो ग्रास पे लेटा हुआ था, इसलिए लाइंग. देन फोर्थ इज स्पॉट्स. वट इज इट? स्पॉट्स. डू यू नो वट इज द मीनिंग ऑफ स्पॉट्स? छोटे छोटे राउंड जो धब्बे होते हैं उनको हम स्पॉट्स कहते हैं, सर्कल्स में. जैसे स्नूपी के ऊपर धब्बे थे ना ब्राउन कलर के, वाइट कलर की बॉडी पे ब्राउन ब्राउन धब्बे थे, उसको हम स्पॉट्स कहते हैं, ठीक है. देर इज अ स्मॉल करेक्शन. मैम ने गलती से फर्स्ट लेटर्स कैपिटल लिख दिए, जैसे कि अभी हम लोग न्यू वर्ड्स में नहीं लिख रहे थे, है ना, सो इसको मैम स्मॉल कर लेंगी. उसके बाद जिसने लिख लिया वो भी करेक्ट कर लो, ठीक है. अनहैप्पी एंड अनलकी एंड दिस इज स्पॉट्स. Yeah. Fifth word is above. Above means ऊपर, किसी चीज के ऊपर. तो कैट कहाँ वॉक कर रही थी? Above the high walls. ठीक है. Sixth one is climb. Climb means किसी चीज के ऊपर चढ़ना, है ना. Monkeys climb on the tree. Similarly, the cat climb over the above the. Sorry. She was climbing on the wall, right? Above means ground से ऊपर, वो sentence था, sorry. Above means किसी चीज के ऊपर, है ना, so above the ground, जमीन से ऊपर, है ना. So six words मैम ने यहाँ लिखे हैं, मैम seventh word यहाँ से लिखेंगी. Seventh word is swimming. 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 Okay, so swimming से आपको क्या समझ में आ रहा है? तैरना. Fishes were swimming in the river. Okay, eighth word
plucking, plucking, plucking. Okay, plucking means तोड़ना है ना, फूल तोड़ते हैं, पत्ते तोड़ते हैं, हम उनको plucking कहते हैं. Okay, the ninth word, easily, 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 आसानी से. Easily means आसानी से. Tenth word is allowed, allowed, allowed means जोर से, जितने जोर से वो बोल सकती थी उसने उतने जोर से कहा कि स्नूपी कितना लकी है, वो दिन भर खेल सकता है लेकिन मैं नहीं खेल सकती क्योंकि मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है, खाना ढूंढना पड़ता है, पानी ढूंढना पड़ता है, घर बनाना पड़ता है और मैं बहुत दूर दूर उड़ के थक जाती हूँ. ठीक है, सो अलाउड. देन इलेवेंथ वर्ड सर्च. अभी जैसे मैम ने कहा उसे खाना और पानी ढूंढने जाना पड़ता था तो ढूंढने को कहते हैं सर्च. ढूंढना मीन्स सर्च. ट्वेल्थ वर्ड इज बिल्ड, बी यू आई एल डी, बिल्ड. बिल्ड मीन्स बनाना, जैसे कि हमारा घर हम बना रहे हैं, व्हाट वी से, वी बिल्ड आवर हाउस, उसी तरह से स्पैरो यूज टू बिल्ड देयर हाउस. ओके, 12 वर्ड्स यहाँ लिखे मैम ने, 13th मैम यहाँ से लिख रही हैं. 13th वर्ड इज realized, R-E-A-L-I-Z-E-D, realized. Realized means एहसास होना, अपनी गलती का या किसी भी चीज़ का एहसास होना, उसको हम कहते हैं रियलाइज करना. ठीक है, 14th वर्ड इज foolish. Foolish means बुद्धू, foolish means बुद्धू. Then thankful, 15th वर्ड इज थैंकफुल, मतलब आपको हमेशा शुक्रगुजार होना चाहिए कि आपके पास जो भी है वो मोर देन एनफ है, सफिशिएंट है और आपके पास हर चीज़ बेस्ट है. ठीक है, क्योंकि उन लोगों के बारे में सोचो जिनके पास कुछ नहीं है, जैसे कि मैंने मोरल ऑफ द स्टोरी में आपको ये चीज़ समझाया था, राइट? यस. सो देर आर 15 डिफिकल्ट वर्ड्स इन दिस लेसन. इसमें से हो सकता है कुछ वर्ड्स आप पहले से जानते हो, लेकिन फिर भी क्योंकि न्यू है और नया लेसन है तो मैम ने आपको 15 वर्ड्स लिखा दिया है. You have to learn them one by one with meaning and correct pronunciation. Okay? Learn this and also try to use this while reading. आप जब read करो तो आपको ये words आपके दिमाग में रहेंगे. So it will be easier for you to understand the lesson. Okay? तो आप जब ये याद करो तो पहले इसकी meanings के साथ याद करो कि मैम ने क्या बताया था, ये video ध्यान से देख करके. उसके बाद जब आप reading करने बैठो तो आपको easy होगा, आपको words पहले से पता होंगे तो आप easily read कर पाओगे. ठीक है, और ये ट्रिक मैम हमेशा आपको बोलेगी यूज करने के लिए, क्योंकि डिफिकल्ट वर्ड्स आर द प्रॉब्लम व्हाइल रीडिंग. सो ऑलवेज ट्राई टू लर्न द डिफिकल्ट वर्ड्स फर्स्ट एंड देन योर रीडिंग विल बी फाइन. क्योंकि इज एज दैट द दीज, ये सब तो आपको आता ही है ना, तो ये डिफिकल्ट वर्ड्स पहले याद करना इंपॉर्टेंट है. ठीक है, सो दिस इज इट फॉर टुडे. गुड डे एवरीवन.